हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू ऑनलाइन एजुकेशन ऑफ बिरला इंटरनेशनल स्कूल एंड दिस इज़ द वर्कशीट ऑफ क्लास थर्ड एंड टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व द सेकेंड वर्कशीट ऑफ सब्जेक्ट मैथमेटिक्स. सो लेट्स स्टार्ट सेकेंड वर्कशीट. पेज नंबर 88. And you can see the first question is given. Write the number in expanded form. This is the first number 5039. And we have to write this number in expanded form. This is short form. When number is given in this form, this is called short form. And we have to write in expanded form. So how to write in expanded form? To write in expanded form, the first digit is given 5. So write 5. How many digits are there after 5? 1, 2, 3. So place 3 zeros. 1, 2, 3. Plus. Second digit is 0. So write 0. Continue last digits. 1, 2. So place 2 zeros. Plus. Third digit is 3. So write 3. And after 3, only single digit is here. So we will write 0. Plus, the last digit is given 9. And after 9, there is no end digit. So, no need to write anything. Okay, students? Similarly, the next number is given 2418. So, first of all, we will write 2. And after 2, the number of digits 3. So, place 3 zeros. Next digit 4. After 4, 2 digits. So, place 2 zeros. Continue. Write 1 and after 1 place 1 0 and last digit will be 8. Continue. The third number is given 4416. First of all we will write 4 and after 4 there are 3 digits 1 2 3. Then second digit is 4, 2 digits, so place 2 zeros. Third digit is 1 and after 1 there is one digit given, so place 10. And last digit is 6. So we can write similar in this way to this number as 6000 plus 100 plus 20 plus 7. And the last one is 7. 3 zeros, 1, 2, 3. Second digit 6. Place 2 zeros. Third digit 9. Place 10. And last digit is 5. Understood? Okay. Now come to the next question. The second question is given. Write each of the following in short form. So, अभी जैसे आपने expanded form में convert किया है, ये है short form. और कैसे convert किया हमने expanded form देखा आपने. अब question दिया हुआ expanded form में और फिर से किस में convert करना है? Short form में. तो question number second देखो. Write each of the following in short form. कैसे लिखेंगे इसको? First of all, how many digits are there? 4, 3, 2, 1. तो continue number क्या हो रहा है? Decrease हो रहा है. 4, 3, 2, 1. So 4 digit में number क्या है? 6. 3 digit में क्या है? 2. 2 digit में क्या है? 4. और 1 digit में क्या है? 3. ये इसका answer. अब इसमें देखो कितने digit है? 4. Here are 4 digits. तो यहां कितने होने चाहिए? तो 3 digit. तो 3 digit नहीं दिया हुआ है. कितने digit दे रहे हैं? 2 digits. और यहां पर क्या है? 1 digit. तो कैसे लिखेंगे? सबसे पहले 4 digit. तो 4 digit में से number क्या लेंगे? 2. अब 4 digit के बाद कितने digit होने चाहिए? 3 digit. 3 digit नहीं है. तो क्या लिखेंगे? 0. अगर 3 digit नहीं दे रखा है तो क्या लिखेंगे? 0. फिर 2 digit में number क्या है? 9. और 1 digit में number क्या है? 5. Similarly, फिर से चेक करते हैं 4 digit, 3 digit, 2 digit and 1 digit. तो कोई भी टर्म मिसिंग नहीं इसमें. नोट करते हैं 9, 4, 4, 5. 9, 4, 4, 5. Next, 4, 3, 1. देखिए 2 digit मिसिंग है इसमें. तो जो 2 digit नंबर है वहां हम क्या लिखेंगे? 0. तो 4 digit में से लिखना है 2. 3 digit में से 1, 2 digit में से 0, क्योंकि 2 digit number नहीं given है.
और वन डिजिट में क्या लिखेंगे, फोर। अगेन फोर थ्री टू वन, तो कोई भी टर्म मिसिंग नहीं है। नंबर्स नोट करते हैं, सेवन फोर सिक्स एट, सेवन फोर सिक्स एट। ओके स्टूडेंट्स, कंटिन्यू नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड। एंड द थर्ड क्वेश्चन इज राइट द सक्सेसर ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स। सक्सेसर, सक्सेसर का मतलब होता है प्लस वन, यानी कि नेक्स्ट नंबर नोट करना आपको। जैसे वन के बाद क्या होता है टू, टू के बाद क्या होता है थ्री, यानी किसी भी नंबर में प्लस वन करेंगे तो नेक्स्ट नंबर आ जाएगा, वो क्या होगा सक्सेसर। अब यहां कैसे नोट करेंगे, आपको क्या करना है लास्ट के टू डिजिट चेक करने हैं। द डिजिट फॉर्म बाय दिस टू डिजिट इज 80। इस नंबर में लास्ट टू डिजिट क्या है 80, तो 80 के जस्ट बाद काउंटिंग में क्या होता है 81, तो 5681। फिर नेक्स्ट देखो इसका बी, इसके बी में सारे डिजिट क्या दे रखे हैं, सारे ही डिजिट 9 दे रखे हैं। जब सारे ही डिजिट 9 हो तो सबकी जगह क्या करना है आपको, जीरो कर देना है, 1 2 3 4, और आगे क्या लिखेंगे 1 लिखेंगे। जैसे 99 के बाद क्या होता है 100, तो वैसे ही सारे डिजिट 9 आ जाए तो सबकी जगह जीरो करना है और उसके आगे क्या लिखेंगे 1। इसमें देखिए सी में लास्ट टू डिजिट नंबर क्या है 89, तो 89 के बाद क्या लिखते हैं 90। इसमें 69 के बाद क्या होता है 70, 89 के बाद क्या होता है 90, 40 के बाद क्या होता है 41, 89 के बाद अगेन 90, 04 तो 05, ये इसका आंसर। कंटिन्यू नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो लास्ट क्वेश्चन दे रखा है इसमें, राइट द प्रीडिसेसर ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स। प्रीडिसेसर, प्रीडिसेसर मींस होता है माइनस वन, इट मींस यू हैव टू सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम द गिवन नंबर। तो यहां जो नंबर दिया है इसमें से क्या माइनस करना है आपको, वन माइनस करना है। अगेन टू डिजिट लेते हैं 09, वन माइनस करेंगे तो क्या होगा 08, वेरी गुड। नेक्स्ट नंबर देखो 9358, 58 से जस्ट पहले क्या बोलते हैं हम काउंटिंग में, 58 से पहले क्या होगा 57। इसमें देखो आप 80 से जस्ट पहले क्या होता है 79, 20 से पहले क्या लिखते हैं 19, 78 से पहले क्या होगा 77। अब देखिए यहां पर दोनों डिजिट क्या है 00, जब 00 आ जाए तो क्या करना है थ्री डिजिट लेने हैं आपको, क्योंकि कोई ना कोई नंबर तो होना चाहिए, तो टू डिजिट में अगर दोनों ही जीरो आ रहा है क्या करना है थ्री डिजिट लेना है। तो नंबर क्या हो गया 400, तो 400 से जस्ट पहले नंबर क्या होता है 397 से पहले क्या होता है 96, 61 से पहले क्या होता है 60, तो 1060। ओके स्टूडेंट्स, ये वर्कशीट कंप्लीट एंड यू हैव टू राइट द आंसर्स इन योर वर्कशीट एज आई हैव फिल्ड हियर। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।